दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल ऑनलाइन गुरुदेव में। तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जो रेलवे बोर्ड की मीटिंग हुई थी वेंडर एजेंसी के साथ एग्ज़ाम को लेके, उसके बारे में। और उस मीटिंग में क्या हुआ, अब रेलवे ने क्या बताया, एग्ज़ाम होने के कब तक चांसेस हैं, सारी डिटेल्स। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करें। फ्रेंड्स, हमें आप लोगों के सपोर्ट की ज़रूरत है। आप प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक किया करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर किया कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और आगे बढ़ने में हेल्प कीजिए, क्योंकि आपका मोटिवेशन ही हमें आगे बढ़ने में हेल्प करेगा। और हम बहुत ही जल्द आपके लिए क्लासेस भी लाने वाले हैं, जो क्लास आपको हेल्प करेगी आपके सिलेक्शन में। और होप आपको आपकी सही इन्फॉर्मेशन हम देने में आपको पूरा प्रयास करेंगे। तो फ्रेंड, 26 सितंबर को रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड की मीटिंग थी एग्ज़ाम कंडक्टिंग एजेंसीज के साथ, और सारी एजेंसीज को विद पीपीटी के बुलाया गया था और उनसे प्रेजेंटेशन लिया गया था कि उनने कितनी एजेंसीज ने कितना प्रीवियस एग्ज़ाम कराया है, कितना प्रॉब्लम आई, कितने स्टूडेंट्स को उन्होंने डील कर सकते हैं, और इसके रिगार्डिंग सारी। तो अब हम जानते हैं कि रेलवे ने अब हमें क्या इन्फॉर्मेशन दी है इसके रिगार्डिंग सारी। फ्रेंड्स, रेलवे ने ये नोटिस अपनी वेबसाइट पर अपलोड किया है रिगार्डिंग द मीटिंग with the exam conducting agencies held on 26 सितंबर 2019। तो उसमें इन्होंने बताया कि एग्ज़ाम को इन्होंने बुलाया था एजेंसीज को और इनसे 10 मिनट की पीपीटी भी ली थी कि इनने कितना एग्ज़ाम कराया है, कैसे करते हैं, बच्चों को डील करते हैं ये। और देखिए, इसमें इन्होंने ये भी बताया कि किस वैकेंसी के लिए कितना स्टूडेंट इन्होंने अप्लाई किया है। देखिए, आपका हमारा ये जो है एनटीपीसी की वैकेंसी के लिए ये टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट्स इन्होंने फिलअप किया है। अब देखेंगे अलग अलग यूट्यूब चैनल्स पे अलग अलग अपने यूज़ बढ़ाने के लिए लोग बाग बताते रहते हैं, लेकिन ये एग्जैक्ट डाटा रेलवे के द्वारा रिलीज़ किया गया है, इतना इन्होंने किया है। और ये ग्रुप डी जो आई है 2019 में, उसकी वैकेंसी के लिए 1,15,00,000 बच्चों ने अप्लाई किया और 1,26,00,000 एनटीपीसी ने अप्लाई किया है। ये प्रीवियस डेटा भी दिया है रेलवे ने, उसके रिगार्डिंग आप देख सकते हैं। इस डेटा को रेलवे की वेबसाइट पर जाके नोटिस डाउनलोड कर सकते हैं। अब फ्रेंड्स, आइए देखते हैं हम क्या हुआ, रेलवे ने क्या क्या पॉइंट रखे थे। देखिए, उन्होंने प्री का एग्ज़ाम फेयर सिलेक्शन की मांग करी थी, क्योंकि आपने देखा होगा कि आरआरबी जेई में कुछ लोगों ने देखा कि पेपर आउट होने का भी आरोप लगाया है। तो रेलवे चाहता है कि जो एग्ज़ाम हो वो बिल्कुल क्लियर हो, और जो फेयर सिलेक्शन देना चाहता है वो स्टूडेंट्स को कोई भी उसके ऊपर आरोप ना लगे। तो इसी के रिगार्डिंग उन्होंने एजेंसीज से बात करी है और एग्ज़ाम के चांसेस अब आपके जल्दी ही होने के हैं। देखिए, एग्ज़ाम कंडक्ट कराने के लिए उन्होंने ये सब लैब्स के बारे में, सिक्योरिटी, बायोमेट्रिक, रेलवे ने ये डिमांड करी है। आपका कोई भी सर्वर क्रैश नहीं होना चाहिए, देखा होगा, और ये सारी डिटेल्स हैं। देखिए फ्रेंड्स, इनको बुलाया गया था कंपनीज को, 10 मिनट की इनकी पीपीटी हुई थी, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन हुई थी, और इनको अपना व्यू रखने का चांस दिया गया था कि आपने कैसे एग्ज़ाम को डील करेंगे उसके रिगार्डिंग। तो फ्रेंड्स, इस नोटिस से जाहिर होता है कि जो टेंडर है रेलवे ने बताया है वो बहुत ही जल्दी जिस भी एजेंसी को मिलेगा वो प्रयास कर रहे हो जल्द से जल्द दे के आपका एग्ज़ाम कंडक्ट कराएंगे, वो आपको बता दिया जाएगा। रेलवे का जो एग्ज़ाम आप मान के चलिए कि विद इन अभी 1 महीने तो बिल्कुल नहीं हो रहा, क्योंकि अभी तो इनका टेंडर नहीं फाइनलाइज हुआ, किसको मिलेगा, कौन वेंडर होगा, फिर उसकी स्क्रूटनी स्टार्ट करेंगे, स्टूडेंट्स की एडमिट कार्ड आएंगे। तो बिल्कुल नहीं हो रहा ये आपका एग्ज़ाम जो है, 1 महीने तो बिल्कुल नहीं हो रहा। तो फ्रेंड्स, देखें तो एक तरह से ये स्टूडेंट्स के साथ खिलवाड़ भी है, क्योंकि आप देखेंगे कि जो फॉर्म फिलअप हुए थे वो फरवरी 2019 में हुए थे, और अब देखिए आप अक्टूबर आ गया और एग्ज़ाम का कोई पता नहीं है अभी कैसा भी। तो देखिए, स्टूडेंट्स तैयारी करते हैं, फिर एग्ज़ाम इतना लेट करता है रेलवे। रेलवे को चाहिए कि जब इन्होंने फॉर्म कंप्लीट करा लिया, अब तक इनका सीबीटी 1 जो है वो करा देना चाहिए था इनको, क्योंकि स्टूडेंट्स काफ़ी मेहनत से तैयारी करता है। आपने फॉर्म भी फिलअप कर दिए, फिर वो कब तक आपके वेट करेगा एग्ज़ाम का, इसको पहले ही करना चाहिए था रेलवे को। आप हमें कमेंट सेक्शन में बताइए कि कौन सी एजेंसी होनी चाहिए जो एग्ज़ाम वेंडर होना चाहिए इसका, और रेलवे के एग्ज़ाम के रिगार्डिंग आप हमें कमेंट कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, इसी तरह की रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए आप हमसे जुड़े रहिए, हम आपको देते हैं ऑथेंटिक न्यूज़।
अभी तक फ्रेंड्स आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। थैंक यू फ्रेंड्स, जय हिंद, और होप आपका एग्ज़ाम जल्दी हो, एंड ऑल द बेस्ट फॉर योर एग्ज़ाम्स। थैंक यू फ्रेंड्स।